क्या आप जानते हैं दुनिया में एक ऐसा जानवर है जिसकी उंगलियों के निशान इंसानों से 100% मिलते जुलते हैं? जी हाँ, इतना कि वैज्ञानिक भी कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं। यह रहस्यमयी प्राणी है कोआला। ऑस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला यह जानवर दिन के लगभग 18-20 घंटे सोता है। इसकी फिंगरप्रिंट्स इंसानों जैसे होते हैं और कभी कभी क्राइम सीन पर पुलिस भी कंफ्यूज हो चुकी है। कोआला केवल यूकलिप्टस के पत्ते खाते हैं, लेकिन ये पत्ते बहुत कम एनर्जी देते हैं, इसीलिए ये ज्यादातर सोते ही रहते हैं। प्यारे दिखने वाले इस जानवर की आदतें इसे दुनिया का सबसे यूनिक और रहस्यमयी प्राणी बना देती हैं।